दोस्तों ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के साथ इतना खतरनाक प्रैंक करने वाला है जिसे देखने के बाद तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये लड़का सबसे पहले एक चाकू को ले लेता, उसके बाद टमेटो सॉस को ले लेता और इस सिरिंजी में भरने लगता है। ये लड़का जल्दी जल्दी प्रैंक करने के लिए सारी तैयारियां करने लगता है। इसकी गर्लफ्रेंड तो सामने मोबाइल चलाने में बिजी होती है, इसको नहीं पता होता है कि आज इसके साथ क्या होने वाला है। दोस्तों लास्ट में इसकी गर्लफ्रेंड का जो हाल होता है उसे देखने के बाद तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आइए उसे देखते हैं, लेकिन उसको देखने से पहले दोस्तों अगर आप भी हमारे वीडियो को इंडिया से देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और कमेंट बॉक्स में जाके जय हिंद जरूर से लिख देना। लास्ट में जब ये लड़की उसको देखती है तो इसके तो हालत ही खराब हो जाते हैं। फिर ये लड़का बोलता है ये तो एक प्रैंक